जो लोग जीवन में अच्छे दिनों का इंतजार कर रहे हैं वो ये 3 बातें ध्यान से सुने। पहला, अच्छे दिन वहां नहीं मिलते जहां सब कुछ आसान हो, बल्कि वहां मिलते हैं जहां तुम मुश्किलों में भी डटे रहते हो। एक दीपक को तभी चमकने का मौका मिलता है जब अंधेरा गहरा होता है। दूसरा, सिर्फ सोचने से कुछ नहीं बदलता, सफलता के लिए कदम आगे बढ़ाना पड़ता है, ठीक उसी तरह जैसे नदियां पत्थरों को काटकर अपना रास्ता बनाती हैं। तीसरा, जो लोग सिर्फ सोचते रहते हैं वो जिंदगी में सबसे पीछे छूट जाते हैं। धागा अगर सुई में नहीं डाला जाए तो लाख कपड़े पड़े हों, सिलाई नहीं होती।